हाय गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज हम एक बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो बनाने जा रहे हैं। यह एक डीआईवाई है जो डैमेज स्किन्स को रिपेयर करता है और हमारे सालों से परेशान इस डैमेज स्किन से आपको अब छुटकारा मिल जाएगा। यह फाइन लाइन, टैनिंग और रिंकल को रिमूव करता है, क्रैक हील्स को रिपेयर करता है और फेस में एक बहुत ही इंस्टेंट ग्लो आता है। इसके लिए हमें चाहिए, मैं ये पतंजलि का एलोवेरा जेल यूज़ कर रही हूँ। आप चाहे तो कोई सा भी एलोवेरा जेल यूज़ कर सकते हैं। सेकंड प्रोडक्ट डाबर का गुलाब जल का यूज़ कर रही हूँ। थर्ड विटामिन ई कैप्सूल। एंड लास्ट कोकोनट ऑयल। 3 tablespoon aloe vera gel, 2 tablespoon rose water and 3 avial capsule, vitamin E capsule and 3 tablespoon coconut oil। इन सभी को एक साथ जार में मिला के रख ले। ये DIY कंप्लीट होने के बाद इसे हम एक बॉटल में स्टोर करके रख सकते हैं। इसे 2 मंथ तक आसानी से यूज़ किया जा सकता है। मैं इसे अपने हाथों पे लगा के दिखा रही हूँ, आप इसका इफेक्ट देखिए। ये स्किन को ग्लो करता है, टैन को रिमूव करता है। इसे वीक में 7 डे यूज कीजिए। विंटर के लिए बहुत ही अच्छा है, आप इसे एक बार ट्राई करके देखिए। कैसा लगा मेरा वीडियो कमेंट करके बताइए। सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए। बाय।